So hey guys, this is Chetan and you are watching Tech9 India guys। तो guys आज की इस वीडियो में हम अपग्रेड करने वाले हैं Asus की तरफ से आने वाला टफ गेमिंग FX 505 DT जो लैपटॉप है, जो कि मेरे फ्रेंड ने 1 महीने पहले परचेज़ किया था। कुछ 50 से 54,000 में सेल में उसने परचेज़ किया था। तो उसने गेमिंग के लिए परचेज़ किया था वो लैपटॉप। लाइक उसका चैनल भी यूट्यूब का था, आप नीचे जाकर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नीचे लिंक दिया और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा किसी रिलेटेड कंटेंट्स के लिए। तो गाइस आज हम उसके लैपटॉप को हम अपग्रेड करेंगे। उसके में एक्चुअली 8 GB रैम आई थी, तो उसी को हम एक्सटेंड करके 16 GB करेंगे एंड 1 TB की HDD और उसमें अपग्रेड करेंगे। तो गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा, सब पता चल जाएगा कि यार उस एक लैपटॉप को उसको कैसे खोलें, उसमें कैसे अपग्रेड करेगा। इस तो वीडियो पूरी देखिएगा, बने रहेगा। चलिए वीडियो को शुरू करें। सो गाइस हम अनबॉक्स कर रहे हैं। बॉक्स आ चुका है हमारे हाथ। हम खोलेंगे इसे नाइफ से और हम सबसे पहले हार्ड डिस्क निकालेंगे। ये हार्ड डिस्क निकल चुकी है, जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं। ये बिल है इसका, ये बिल है हमारे हार्ड डिस्क का, आप देख सकते हैं। और देन ये है सीगेट की मंगाई है हमने 1 TB बैराकूडा। और हम इसे खोलेंगे, खोले नहीं रहा। ओके, यहाँ पर भी टेप डे है। सो दिस इज नाइस थिंग। तो गाइस आज का जो वीडियो था ये इतना ही था। आपने देख लिया होगा आराम से कि यार मैंने कैसे किस तरह से लैपटॉप खोला, किस तरह से उस लैपटॉप को अपग्रेड किया और उस लैपटॉप की परफॉर्मेंस पहले से थोड़ी बूस्ट हो चुकी है। लाइक जो अदर गेम्स चलते थे, बैकग्राउंड प्रोसेसर चलती थी तो रैम मांगता था, तो वो रैम की सारी दिक्कत खत्म हो चुकी है गाइस। तो गाइस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा गाइस। अगर फिर से मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।